अरे मेरी सोनम कहाँ गई? अरे ओ चिंटू, देख तेरी सोनम मेरे साथ है। हाय चिंटू, अब मैं संजय के ही साथ रहूंगी। मैं जा रही हूँ। इस सोनम को कार चाहिए, इसीलिए इसने मुझे छोड़ा है। अब देख, मैं इस संजय से भी अच्छी कार बनाऊंगा और इस सोनम को सबक सिखाऊंगा। इसने मुझे छोड़ दिया, इसका बदला तो लेकर ही रहूंगा। आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मुझे लग रहा है कि मेरी कार बनके रेडी हो गई है। अब इस सोनम को जाकर दिखाता हूँ। देख संजय, तुझसे अच्छी तो मेरे पास कार है। चिंटू मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हारे साथ रहूंगी। चल हट, निकल यहाँ से।